अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल है? ठीक ठाक हो? खैरियत है? सेहत तबीयत कैसी है? और जनाब सब खैर है। तो आज कुछ मकानों पे लेंटर पड़, तो रात को जो है ना आंधी आई थी, उसकी वजह से सरिये नीचे गिर गए हैं। वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये जो है ना रात को आंधी आई थी, उसकी वजह से सरिये वगैरह नीचे गिर गए हैं। तो आप देखें लेंटर तैयारी में है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल? देखो जी, आंधी की वजह से यह देखो जी, काफ़ी नुकसान हो गया। ये होना सीधा कर दें, टाइम मिलेगा। शापर से चाहिए ये सरिये की गिरने की वजह से काम रुक गया है। तो अब इंशाल्लाह थोड़ी देर बाद मज़दूरों ने कर देना है, इसको तैयार रेडी कर देना है। तो फिर जो है काम शुरू हो जाएगा अल्लाह के हुक्म से। इस नुकसान में भी कोई ना कोई भलाई होती है। तो ये देखें, इस छत पे जो है ना ये वाला सरिया इस छत का था, तो ये नीचे गिर गया है। ये कुछ एक्स्ट्रा सरिया बच गया। ये भाई लगे हुए हैं अब काम करने के लिए। अभी इस जगह पे सरिया डाल के जो है ना सीढ़ियों के लिए सरिया इधर डालना है। ये देखें, ये अब नीचे जो है ना मज़दूर नाश्ता वगैरह चाय वगैरह पी रहे हैं। ये देखें, गन्ना थोड़ी सी जगह पे काश्त किया हुआ है। ये देखें, थोड़ा सा व्यू दिखा रहा हूँ गांव का आपको, देखें और एंजॉय करें। और आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी? और सबसे रिक्वेस्ट है, जिसको वीडियो अच्छी लगे लाइक एंड शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करें। कीप सपोर्टिंग एंड थैंक यू। अल्लाह जी। तो व्यूवर ये देखें जी, माशाल्लाह लेंटर रेडी है। तो ये देखें, ये मेरे छोटे भाई हैं जी, एहसान भाई हैं। सामने कोई लगी। ये बाहर का व्यू है। ये दो अलमारियाँ रखी हैं बाहर विंडो। तो ये देखें, नुकसान सामने नज़र आ रहा है। काफ़ी हो गया था, अब काफ़ी जो है ना मज़दूरों ने ला के इसे ठीक कर दिया। ये तकरीबन सब जो है ना नीचे गिर गया था, थोड़ा बहुत ही ऊपर था। थोड़ा सा मैं लेट हो गया, काम गया हुआ था। तो तकरीबन अब थोड़ा ही रह गया है। ये लेंटर डालने वाली मशीन जो है ना, मिक्सिंग वाली मशीन, ये आ गई है। तो सुबह इंशाल्लाह जो है ना लेंटर स्टार्ट हो जाएगा। हाँ जी, यह देखो जी सामान उतर रहा है।
मैंने पे लग दी कर बहुत ज़्यादा आज गर्मी है। अब मैं आ गया जी लेंटर वाली जगह पे, तो इंशाल्लाह सुबह स्टार्ट होगा। देखें फिटिंग हो गई है, मशीनें फिट कर दी हैं, तो अल्लाह के हुक्म से खैर खैरियत से सुबह स्टार्ट करेंगे। तो अब ये देखें फिटिंग हो गई है मुकम्मल, कंप्लीट कर गए हैं। तो कल सुबह इंशाअल्लाह जुमे वाले दिन इसको कंप्लीट करेंगे। सुबह तकरीबन जो है ना सारा दिन इधर लग जाना है। ये बजरी है, सीमेंट इंशाल्लाह रात को आ जाएगा। ये रेत वगैरह है। अब मैं जा रहा हूँ छत पे, तो छत पे थोड़ा सा काम रुका हुआ था। केबल को जो है ना केबल डाल रहे थे, तो वो देखते हैं केबल डाली है कि नहीं। ये भी सुबह काम नहीं मुकम्मल था, तो अब माशाल्लाह से कंप्लीट हो गया है। इधर भी शटरिंग सरिया वगैरह डाल गया है अनक्लेम कंप्लीट सुबह। तो ये काफ़ी काम हो चुका है। इधर से जो है ना ये सारी छत नीचे गिर गई थी आंधी की वजह से। इधर से भी गिर गई थी छत, काफ़ी टाइम लग गया। कल वो कंप्लीट करके चले गए थे, रात को आंधी की वजह से उनको दोबारा आना पड़ा और दोबारा फिटिंग की। ये वायरिंग वाले पैप आ गए हैं, तो अब ये पाइप डलने लगे हैं। चेक करो, जाल बिछ गया, लगे हुए हैं भाई होरी। सीमेंट आ चुका है जी, देख लो। तो हाँ जी लेंटर जी ख़त्म इंशाल्लाह हो गया है, थोड़ा ही रह गया है। देखे जी ढलते सूरज के साथ ढलते सूरज के साथ हमें दे इजाज़त। अल्लाह निगहबान, अल्लाह दे हवाले। बेस्ट ऑफ लक।